कौन करेगा इसकी मदद। एक बच्चा पार्क में खेल रहा था, तभी उसे एक घायल चिड़िया दिखाई दी। बाकी लोग चिड़िया को देखकर चले गए, पर उस बच्चे को चिड़िया पर दया आ गई। उसने धीरे से चिड़िया को अपने हाथ में उठाया और पानी पिलाया और अपने घर ले जाकर उसके घायल पंख पर पट्टी बांध दी। बच्चा रोज चिड़िया का ध्यान रखने लगा। धीरे धीरे चिड़िया भी ठीक होने लगी और एक दिन वो चिड़िया फिर से उड़ने लगी। उसे जाता देखकर कहीं न कहीं वो बच्चा उदास हो गया। लेकिन अगली सुबह बहुत सारी चिड़िया उस बच्चे की खिड़की पर आईं और चहचहाने लगी, मानो जैसे वो उसे थैंक यू बोल रही हो। दोस्तों, हमें हमेशा जानवरों और पक्षियों की मदद करनी चाहिए। कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना।